Of James, याकूब की किताब and we'll talk about this topic today. और हम इस विषय के बारे में बात करेंगे. Which a lot of people are confused. जिसके बारे में कई लोग बहुत उलझन में रहते हैं. Temptation versus trial. लालसाएं और परखा जाना, परीक्षा. When they read this page, chapter one. जब वो पहला अध्याय पढ़ते हैं इस किताब को. Chapter one. याकूब की पहली किताब को. Many places it is written temptations and trials. बहुत जगहों पे ऐसा लिखा है कि लालसाएं और परखा जाना. What's the difference? इसमें अंतर क्या है? Why are both mentioned in the same page? क्यों ऐसा है कि एक ही जगह पे दोनों के? What is James trying to teach us? क्या याकूब सिखाना चाहते हैं? What is the Holy Spirit trying to teach us? क्या पवित्र आत्मा हमें सिखा? What is he showing us? वो क्या दिखा रहा है? We'll talk about that for a few minutes this evening. तो कुछ क्षणों के लिए हम बात करेंगे इसी विषय. If you're in James chapter one, तो आप याकूब की किताब की ओर मुड़ चुके हैं. If you've opened that page, अगर आपने वो अध्याय खोल लिया है, in your Bibles, बाइबल में, or on your phones, या फिर फोन में, whatever, जहाँ पे. I don't care if you have a phone or a Bible, but you need either one here with the Bible in it. आपके पास फोन है या बाइबल है, पर बाइबल होना आवश्यक है फोन में भी और बाइबल होना. So then we can stand. तो फिर आइए हम सब खड़े हो जाएं. I will read a few verses. I'll tell you which ones. और कुछ पंक्तियाँ पढ़ेंगे और मैं बताऊँगा आपको कौन सी पंक्तियाँ हैं. We'll do the good, bad news first and the good news later on. और ऐसा करेंगे कि जो बुरी खबर है वो पहले बताएंगे और अच्छी खबर बाद में. Whatever. I mean, just we will talk about the temptations first and then the trials. पहले हम लालसाओं के बारे में बात करेंगे और फिर. Verse one. James, a bond servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes who are dispersed abroad, greetings. तो पहली पंक्ति में उन्होंने कहा है कि नमस्कार किया है सारे गोत्रों को. ओके, तो परमेश्वर के और प्रभु यीशु मसीह के दास याकूब की ओर से उन 12 गोत्रों को जो तितर बितर होकर रहते हैं नमस्कार पहुंचे. Verse 2. Consider it all joy, my brethren, when you encounter various trials. Now James, something is going wrong with him. और अभी याकूब के साथ कुछ पता नहीं कुछ अलग सा हो रहा है यहाँ. That's why he writes verse 2. इसीलिए वो दूसरी पंक्ति लिख रहे हैं यहाँ पे. और वहाँ पे यह लिखा है कि हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पढ़ो तो इसको पूरे आनंद की बात समझो. When you read that verse, जब ये पंक्ति पढ़ते हैं, just asking James, what's wrong with you? तो हम याकूब से ऐसे पूछ सकते हैं, क्या हो गया है तुझे? How can you consider joy when you encounter various trials? कैसे तुम अपने आप को आनंद में समझ सकते हो जब तुम अलग-अलग तरह की परीक्षाओं में? Verse 3, knowing that the testing of your faith produces endurance. और तीसरी पंक्ति यह कहती है कि यह जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है. And let endurance have its perfect result, so that you may be perfect and complete, lacking nothing. पर धीरज को अपना पूरा काम करने दो कि तुम पूरे और सिद्ध हो जाओ और तुम में किसी बात की घटी ना रहे. Verse 12. और अब 12वीं पंक्ति. Blessed is the man who perseveres under trial, for once he has been approved, he will receive the crown of life which the Lord has promised to those who love him. और धन्य है वह मनुष्य जो परीक्षा में स्थिर रहता है, क्योंकि वह खरा निकलकर जीवन का वह मुकुट पाएगा जिसकी प्रतिज्ञा प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों से की है. It was 13 to 15. और 13 से 15 पंक्ति. I want you to remember. और अब ये याद रखना. In verse 3 it says it produces endurance. और तीसरी पंक्ति में इस तरीके से कहता है कि वो धीरज को उत्पन्न होता है. Something is produced. कुछ तो उत्पन्न होता है वहाँ. Because of trials. और परखे जाने की वजह से कुछ उत्पन्न होता है. Verse 13 to 15. और 13 से 15 पंक्ति. Let no one say that when he is tempted that I am being tempted by God, for God cannot be tempted by evil, and he himself does not tempt anyone. But each one is tempted, verse 14, when he is carried away and enticed by his own lust, verse 15. Then when lust has conceived, it gives birth to sin, and when sin is accomplished, it brings forth desire, death. तो 13 पंक्ति. जब किसी की परीक्षा हो तो वह यह ना कहे कि मेरी परीक्षा परमेश्वर की ओर से होती है, क्योंकि ना तो बुरी बातें बातों से परमेश्वर की परीक्षा हो सकती है और ना वह किसी की परीक्षा आप करता है. 14 पंक्ति. परंतु प्रत्येक व्यक्ति अपनी ही अभिलाषा से खींच कर और फंस कर परीक्षा में पड़ता है, फिर अभिलाषा गर्भवती होकर पाप को जन्मती है, और पाप जब बढ़ जाता है
तो मृत्यु को उत्पन्न करता है। So now you see the problem in the translation. अनुवाद में फर्क देख रहे हैं। In the Hindi Bible, it's both places. The test is also called pariksha and the temptation is also called pariksha. तो अनुवाद में ऐसा है कि परखे जाने को भी परीक्षा कह रहे हैं और लालसा को भी परीक्षा लिखा है। In some English translations, the same problem is there. और कई सारे अंग्रेजी अनुवाद में भी ऐसा ही लिखा गया। But it's actually not a problem. और ये मानो एक तरह की दिक्कत नहीं है, परेशानी। Because the Greek word is the same word. क्योंकि इब्रानी भाषा वो एक ही शब्द, यूनानी भाषा जो है वो एक ही है। For temptation and trial, the Greek word is the same word. क्योंकि यूनानी भाषा में लालसा और परखे जाना वो एक ही शब्द। And that's why it's used in different places. और इसीलिए वो अलग-अलग तरीके से। But if you know where it is being used. पर आपको अगर ये समझ में आए कि कहाँ पे इस्तेमाल किया। What James is saying. तो आप समझ जाएंगे कि याकूब क्या कह रहा है। Otherwise you'll say परमेश्वर पराक्रमी, God is testing me also, and then I am carried away in my own lust because of temptation. और इस तरीके से आप कहेंगे कि प्रभु मुझे परखे परख भी रहा है और फिर मैं अलग अलग नाना प्रकार की लालसाओं में भी। Verse 15 और 15वीं पंक्ति ये कहती है। When lust is conceived, it gives birth to sin. पर जब अभिलाषा गर्भवती होकर पाप को जन्मती है और so something is produced when there is a testing of your faith. और कुछ कुछ मानो पैदा होता है जब आपका विश्वास परखा जाता है। And something is produced when you are tempted. और भी कुछ उत्पन्न होता है जब आपकी लालसाएं पड़ती हैं आप पर। We'll talk about that. Okay. So Father, we thank you. पिता आपका धन्यवाद देते हैं। These words. ये जो वचन है परमेश्वर। From your heart. ये आपके हृदय से निकलते हैं। There is something you want to share. और कुछ तो आप हमसे बताना चाहते हैं। Teach us. सिखाइएगा प्रभु। In life. जीवन में। We will face both these things. हम दोनों चीजों में पड़ेंगे परमेश्वर। Temptations and trials. लालसाएं और परखे जाना परमेश्वर। But in both. पर दोनों जगहों में। We have you. हम आप हमारे साथ हैं। In Hebrews 2:18. और इब्रानी के 2:18 में। Jesus was tempted in all areas. और यीशु मसीह को हर बात में परखा गया था। He was tempted. उन्हें परखा गया था। So that he can come to the aid of those who are tempted. ताकि वो उनकी मदद कर सके जिनको परखा जा रहा है। लाल सर। Thank you. धन्यवाद प्रभु। We worship you. हम आपकी speak to our hearts God. आज की शाम mature us. हमें बढ़ाइए। develop us. हमें और उत्पन्न कीजिएगा प्रभु। In Jesus name. यीशु मसीह के नाम से। The book of James. और याकूब की किताब is the first book written in the New Testament. और नए नियम की वो पहली किताब है। James was a man of prayer. याकूब प्रार्थना वाला व्यक्ति था। His nickname was Camel Knees. और उसका मानो एक दूसरा नाम था कि ऊंट के पैर वाला। ऊंट के घुटने थे उसके। Why? Because he was always on his knees praying. He was a man of prayer. क्योंकि वो हमेशा अपने घुटनों पे रहता था प्रार्थना करते हुए। This man और ये जो would write this first book in the New Testament. और पहली किताब लिखता है नए नियम। Written to believers. और ये विश्वासियों को लिखी गई। These are Jews. और ये यहूदी हैं। Who have become Christians. जो मसीह बन चुके। And because they have become Christians now. और क्योंकि वो विश्वासी बन चुके। They are being heavily persecuted. और बहुत ज़्यादा उनके ऊपर सताव आ रहा है। And they are now in danger of going back. और अब खतरा ये है कि वो पीछे मुड़ना चाहते हैं। They are persecuted. क्योंकि उनके ऊपर यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे जगह यहाँ पे है, इधर बैठ जाओ। They are persecuted and so they are in danger of going back to the Jewish way. तो उनके ऊपर सताव आ रहा है और अब वो अपने पुराने रीति रिवाज के अनुसार, यहूदियों के अनुसार चलना चाहते हैं। They are scared. वो डरे हुए। What would happen during these times? और क्या होगा उनके साथ जब ये समय चल? Whenever a person was found that they are a believer. और जब कभी भी किसी को ये पता चल जाता कि ये व्यक्ति विश्वास they were treated worse than slaves. और उन्हें मानो दासों से भी या बंधुओं से भी ज्यादा बुरा बर्ताव किया जाता था। They were not given jobs. और उन्हें नौकरियां नहीं मिलती थी। If they had jobs. अगर उनके पास नौकरियां होती भी they were jobs also taken away. तो उनकी नौकरियां वापस छीन ली। Wherever they would go, they would be persecuted. जहां कहीं पे भी वो जाते थे उनके ऊपर सताव आता था। People would walk into their houses and rob them. और लोग उनके पास आते थे और वो मानो उनके घरों की चोरियां करके चले जाते थे।
and it was considered normal. और ये मानो एक आम बात है। These are low, these are believers. क्योंकि ये तो नीचे लोग हैं, विश्वासी। Jews would consider them lower people. और वो उन्हें मानो बहुत नीचा समझते थे और कहते थे ये तो विश्वासी हैं। And to this group, और इन लोगों को James begins to write. याकूब उन्हें लिखना शुरुआत करता है। And he begins to say that. और वो ये कहता है। Consider it joy. और वो कहता है कि सारे आनंद की बात समझो इसे। My brethren. मेरे भाइयों। When? जब Now he says when. जब वो कहता है जब. He doesn't say if. वो उन्होंने ऐसा नहीं किया अगर. If you have trials. अगर तुम्हारे पर लालसा है. He doesn't say that. परीक्षा है लालसा नहीं. परीक्षा. He says when you encounter various trials. पर जब तुम्हारे ऊपर नाना प्रकार की लालसाएं हैं. परीक्षा. परीक्षा हैं. The word various. और जो नाना प्रकार It's the Greek word poikilos. और वो यूनानी शब्द है poikilos. Which means from every side. उसका अर्थ ये है कि चारों ओर से या सारी दिशा से. That's what he's saying. और वो इस तरीके से. Brothers. वो कह रहा है भाइयों. And sisters. बहनों. As believers. और विश्वासी होने. When. जब. You have trouble from all sides. जब नाना प्रकार की परीक्षाएं सब जगहों से आएंगी. Consider it joy. उसे आनंद की बात. How can he say that? वो कैसे कह सकता है? We'll come to this part later. और हम इसे बाद में देखेंगे। First we'll come to verse 13. पहले हम 13 पंक्ति को देखते हैं। When he is tempted, जब उनके ऊपर लालसाएं आएंगी, परीक्षाएं होगी। We'll talk about the differences now. तो हम इसके बारे में बात। There are two things you will see here. तो दो बातें आप देखेंगे। Temptation and trials. लालसाएं और परखे जाना। In this portion. और इन इस लेख में God begins to teach us something. प्रभु हमें कुछ सिखाना चाहता है। That is even valid for us today. वो आज भी हमारे लिए मानो माइंड है। Because in both cases, दोनों जगहों पे, it's not if temptation will come or if trials will come. वो ऐसा नहीं है कि जब तुम्हें परखा जाएगा या जब तुम पे लालसाएं आएंगी। It is when they come. इसके ऐसा नहीं कि कब अगर आई तो नहीं तो क्या जब आई that means expect. तो इसका मतलब ये है कि तुम ये अपेक्षा कर कर That this is going to happen. ये होने वाला ही है. This is going to happen. ये होने वाला What is a test? और ये परखा जाना क्या है? A test is something that is created or developed by God. और परखा जाना ये परीक्षा ऐसी होती है जो प्रभु उसे देते हैं. It is allowed by God. प्रभु उसे आने देते हैं हमारे जीवन To develop us. हमें बढ़ाने के लिए. Spiritually mature us. हमें बढ़ोतरी देने के लिए आत्मिक रूप से. The purpose behind the trial. और जो मकसद है उसका परखे जाने का इस ग्रोथ उसको हमारी स्पिरिचुअल मैच्योरिटी हमें आत्मिक रूप से बनाने वी कैन बी मोर लाइक जीसस ताकि हम यीशु मसीह की तरह बन सके द टेम्पटेशन जो लालसाएं हैं एज अ डिफरेंट पर्पस उसका अलग मकसद इट्स एन इनविटेशन टू डू इविल और उसका मानो वो हमें न्योता है कुछ बुरा करने के लिए टू डिसओबे गॉड ताकि हम प्रभु की आज्ञा अगेंस्ट गॉड उनके विरुद्ध जा सके टू गो अगेंस्ट गॉड उनके विरोध में जा सके सो तो we don't get mature तो हम बड़े नहीं so that our capacity is never developed ताकि हमारी क्षमता कभी बड़े नहीं so that we will remain babies ताकि हम बच्चे ही बने रहें babies are good बच्चे अच्छे लगते but if they remain babies अगर वो बच्चे ही रहेंगे we get frustrated right तो हमें और everything that God has created grows और जो कुछ प्रभु ने बनाया वो बढ़ता है सेम वे आवर फेथ हैज टू ग्रो और वैसे ही हमारे विश्वास वी हैव टू ग्रो हमें भी बढ़ना है वी हैव टू टेक स्टेप्स ऑफ फेथ टू ग्रो इन स्पिरिचुअल मैच्योरिटी और हमें विश्वास के कदम लेना है आत्मिक रूप से बढ़ने के सो द डिजाइन द पर्पस ऑफ द ट्रायल इज टू डेवलप अस और जो परखे जाने का जो मकसद है वो ये है कि हम बढ़ाने के एंड द पर्पस ऑफ द टेम्पटेशन इज टू डिफीट अस और जो मकसद है लालसाओं का वो ये है कि हमें एंड बोथ कम टू द बिलीवर और वो दोनों आते हैं विश्वास प्रभु ने आदम और हव्वा से ये कहा तुम सारे फलों से खा सकते हो एक को छोड़कर इट वाज अ टेस्ट ये परीक्षा थी टेस्ट देयर इंटीग्रिटी उन्हें ये देखे जा रहा कि वो कितने खड़े उतर बट सैटन टर्नड इट इनटू अ टेम्पटेशन पर शैतान ने उसे एक लालसा में बदल दिया गॉड गिव्स परमिशन टू सैटन टू टेस्ट जो और प्रभु ने आज्ञा दी शैतान को अय्यूब के ऊपर गिव परमिशन
अय्यूब को वो शैतान को वो अनुमति दी टेस्ट जो उसे परखने के लिए और उन्होंने ये कहा था कि उसे उसके जीवन को छूना मत Satan tried to turn it into a temptation. और शैतान ने उसे एक लालसा में बदल दिया. Job's wife would say, अय्यूब की पत्नी ने इस तरीके से curse God and die. कि प्रभु को प्रभु के ऊपर उसे उसे दोष लगा और तू मर जा. Curse God and die. और प्रभु के ऊपर दोष लगा और तू मर जा. Don't you see what God has done? देख नहीं रहा है प्रभु ने क्या किया है? Curse. उसे उसे दोष लगा उस पर. But there is a test sent by God. पर प्रभु ने वहां पे एक परीक्षा भेजी थी उसे. And Satan और शैतान sends a temptation. शैतान वहां पे लालसा. Remember the trial is always to develop you to become more like Jesus. और परखा जाना सिर्फ इसीलिए होता है कि ताकि तुम यीशु मसीह की तरह. And the temptation is always to defeat you so that you never grow in your capacity as a Christian. और लालसा इसलिए पड़ती है ताकि तुम हराए जा सको और तुम्हारी क्षमता कभी नहीं बढ़े एक विश्वासी. As a believer you can say God sent the test. और एक विश्वासी होने के नाते आप कह सकते हो कि प्रभु ने हमारे ऊपर परीक्षाएं भेजी. But you can never say God sent the temptation. पर कभी ये नहीं कह सकते कि परमेश्वर ने हमारे ऊपर लालसाएं. James chapter 1 verse 17 says every good thing and given and every perfect gift comes from above. तो याकूब के 1:17 में कहता है कि हर अच्छी चीज या भली चीज प्रभु की ओर से ही आती है. It is not possible for God to tempt you. और ये प्रभु के लिए मानो मुमकिन नहीं कि वो आपको लालसाएं फेंक दे. In verse 13 और 13वीं पद में कहता है. It says there. और वो ये कहता है. No one can say I'm being tempted by God. और कोई ये नहीं कह सकता कि प्रभु ने मुझे. For God cannot be tempted by evil. क्योंकि प्रभु खुद लालसाओं में नहीं पड़ते. And he himself does not tempt anyone. और वो खुद किसी को लालसाओं में नहीं डालता. But verse 14. पर 14वीं पद में. Each one is tempted. पर हर एक अपनी ही अभिलाषा से खिंच कर And carried away. और उसी उसी की ओर से मानो खिंचाव में. We have desires. और हमारे अंदर इच्छाएं होती हैं. Temptation is not bad. और लालसाएं बुरी नहीं हैं. Sometimes temptation is bad. Temptation is not bad. हमें लगता है कि लालसाएं बुरी हैं, पर लालसाएं बुरी नहीं हैं. We giving into temptation is bad. कि हम लालसाओं में गिर जाते हैं, ये बुरी बात है. We have a desire. हमारे अंदर इच्छा होती है. And if you desire. और अगर हमारे अंदर वो इच्छा है. When you respond to temptation. जब आप लालसाओं की ओर उसको उसको मानो When you disobey God. जब प्रभु की आज्ञा नहीं मानते. Then it becomes sin. तब वो पाप बनता. That's what he's saying here. When lust has conceived, it gives birth to sin. और वो यही तो कहता है कि अभिलाषा गर्भवती होकर पाप को जन्मती है. Jesus was tempted. Hebrews chapter 2 verse 18. और इब्रानी In all areas. यीशु मसीह को हर जगह पे मानो. But he did not give in. पर उन्होंने वो लालसाओं में In fact, he responded by saying it is written. और उन्होंने इस तरीके से उसका उत्तर दिया मानो कि लिखा है. And the reason he was tempted. और जो कारण था उनको लालसाएं फेंकने का. So that when we are tempted. कि जब हम लालसाओं में पड़े. He quickly come to our help. तो वो जल से हमारे. That's what Hebrews 2:18 is saying. और यही तो इब्रानी 2:18 कह रहा है. That when you are tempted. कि जब तुम लालसाओं में पड़ो. God will come to your aid. तो प्रभु तुम्हारी मदद के लिए आए. What is the consequence of when you give into temptation? और क्या होता है, क्या उसके परिणाम होते हैं जब हम लालसाओं में गिर जाते हैं? Spiritual death. आत्मिक रूप से मानव मृत्यु. We lose fellowship with God. कि हम प्रभु से अपनी संगति खो देते हैं. So now it becomes difficult to pray. अब ये कठिन हो जाता है कि प्रार्थना. There is no interest in reading the Bible. और मानो दिलचस्पी नहीं आती बाइबल. There is no desire to share the gospel. और मानो सुसमाचार बांटने के लिए मन नहीं होता. That's what happens when we give in to temptation. ये होता है जब हम लालसाओं में पड़े. We lose fellowship. हम संगति खो बैठे. And sin has produced now spiritual death. और मानो उन अभिलाषाओं ने उस पाप ने मानो आत्मिक मृत्यु को जन्म दिया. And the consequences. और ये जो परिणाम है. Our loss of fellowship. ये संगति खो. No relationship with God. संबंध नहीं रहा. बस 1 Corinthians 10 verse 13. पहला कुरिन्थियों 10:13 कहता है. God makes a way of escape. कि प्रभु एक मार्ग बनाते हैं वहाँ से निकलने का. No temptation has overtaken man. और लालसाओं ने कभी भी किसी मनुष्य को मानो. Such as that are common to man. जैसे कि उनको उनसे. But along with the temptation. पर जैसे कि वो लालसाएं साथ. लालसा के साथ. God makes a way of escape. प्रभु एक मार्ग बनाते हैं बाहर. So that you are able to bear it. ताकि तुम उसको सह सको. What is he saying?
वो क्या कहना चाहता है? When the temptation is allowed, कि जब वो लालसाएं आती हैं, along with the temptation, उनको Jesus also shows you how you can get out of it. तब यीशु ये भी बताते हैं कि कैसे उससे बाहर. He does not say, अच्छा करके दिखा, now see how, let's see how you get out of it. Jesus says, okay, let me see how you do it. No, you have been church Christian for 20 years, so let me see how you get out of it. No. यीशु मसीह कभी ऐसा नहीं कहते कि देखते हैं अब तो कैसे करता है मैं तुझे. Along with the temptation, 1 Corinthians 10:13 comes a way of escape. वो पहला कुरिन्थियों 10:13 में कहता है कि उन लालसाओं के साथ वहाँ से मार भी बढ़ो. A hall or a movie theater, you see exit signs everywhere. और जब आप हॉल में जाते हो या एक मूवी थिएटर में जाते हो तो देखते हो वहाँ पे लिखा है एग्जिट कहाँ से. बाहर निकलने का रास्ते. You go to buildings everywhere, malls, there is an exit. In case of fire, run from this place. और ऐसे लिखा रहता है कि फायर के टाइम पे आग लग जाए तो कहाँ से बाहर निकलना है? In big malls everywhere it is there. Emergency में कहाँ से बाहर निकलना है? When the temptation comes. तो जब लालसाएं आती हैं. God also sends the exit sign. और प्रभु उस बाहर निकलने का रास्ता भी दिखाता है. He shows it to you. वो हमें दिखाता है. No temptation comes. और वो कोई भी लालसाएं ऐसी नहीं है. That you cannot handle. जो आप संभाल नहीं सकते. God allows it. He does not send it to you. और प्रभु उसको अनुमति नहीं देते. वो भेजते नहीं है उसको. God does not tempt anyone. प्रभु किसी को लालसाओं में नहीं डालते. But when the temptation comes, पर जब वो लालसाएं आती हैं, He sends a way of escape. वो वहाँ पे मार्ग बनाते हैं जिससे हम बाहर निकल सकते. We all encounter temptations, right? हम सब लालसाओं का सामना करते हैं. Temptation to see the wrong thing. लालसाएं ऐसी के गलत चीजें देखने. Temptation to do the wrong thing. लालसाएं ऐसी के बुरी चीजें करने. Temptation to say the wrong thing. लालसाएं ऐसी के बुरे कहने. Temptation to disobey God. लालसाएं ऐसी के प्रभु की आज्ञा ना. Temptation to satisfy myself. लालसाएं ऐसी के अपने आप को संतुष्ट करूं. Nothing comes to you that you cannot handle. और ऐसी कोई बात नहीं जो तुम तक आती है जो जिसका. I understand this by faith. और ये विश्वास से जान. We are victorious Christians already. और हम प्रभु में विजयी मसीह हैं. Already. पहले से. We don't have to achieve the victory. और हमें मानो पहुंचना नहीं है उस विजय जीवन तक. We are already victorious. हम पहले ही विजय जीवन. We use faith to get out of it. हम विश्वास से उन चीजों से बाहर निकलते. We use faith to get out of it. हम विश्वास से उन चीजों से बाहर निकलते. God will allows a temptation. और प्रभु आने देते हैं लालसाओं को. That's what 1 Corinthians 10:13 says. और पहला कुरिन्थियों 10:13 यही तो कह रहा है. He will not allow it beyond what you can handle. और वो इससे ज्यादा अनुमति नहीं देते लालसाओं को कि जिससे बाहर तुम सह ना सको. It's not going to be beyond your capacity. और तुम्हारी क्षमता के बाहर नहीं. Now that encourages me. और ये मानो मुझे प्रोत्साहन. So God allowed it. प्रभु ने आने दिया उसे. So He knows what's coming. तो वो जानते हैं कि क्या. That's good. वो अच्छी बात है. Second. दूसरी बात. It's not beyond my capacity. ये मेरी क्षमता के बाहर नहीं है. Third. तीसरी बात. There is a way of escape. कि बाहर निकलने का मार्ग. So it's good for me. तो ये मेरे लिए अच्छा है. So let him send the temptation. और भेजने दो उसे. The enemy can send it. और वो दुश्मन भेज सकता है. But God shows me the way out. और प्रभु मुझे मार्ग दिखाएंगे. And he has gone ahead of me. और वो मुझसे पहले चले गए हैं वहाँ पे. To show me how to get out of it. कि मैं कैसे उससे बाहर निकल सकता. That's what the devil does. और यही तो शैतान करता है. In the world system. और फिर जो दुनियावी बातें हैं. संसार की रीति. 1 John 2. पहला योना. लव नॉट दिस वर्ल्ड. वो कहता है इस दुनिया से प्रेम मत करो. और द थिंग्स ऑफ दिस वर्ल्ड. या इस दुनिया की चीजें. वी आर इन द वर्ल्ड. हम इस संसार में हैं. बट वी आर नॉट ऑफ द वर्ल्ड. पर हम इस संसार के नहीं हैं. वी आर ऑफ हेवन. हम स्वर्ग के. वी आर इन द वर्ल्ड. हम संसार में हैं. बट वी आर नॉट ऑफ द वर्ल्ड. पर हम संसार के नहीं. एंड इट सेज देयर. पर वो ये कहता है. दिस इज द वेपन दैट इज यूज्ड बाय द एनिमी. और ये शत्रु के द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला हमारा हथियार है. वो सांसारिक नियम. World system. वो सांसारिक नियम. What does it mean? और इसका मतलब क्या है? These are details. कुछ जरूरतें हैं. Things that happen in the world. वो जो दुनिया में होती है. Which are not of God. जो प्रभु की ओर से नहीं आती. Example. उदाहरण के तौर पे. You come to church on Sunday. आप संडे कलीसिया आते हैं. Monday onwards. सोमवार से. You've got nothing to do with the church. कुछ कर कुछ लेना देना नहीं हमारे कलीसिया से. Church Sunday. Sunday को होता है church. Monday onwards. सोमवार से. My life. मेरा जीवन. Everything I do on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, my life. मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, जो भी करता हूँ वो मेरा जीवन. You leave God out. आप प्रभु को बाहर रखते हैं. Of your life. जीवन से. Your schedule. आपके जो रोजमर्रा के काम. Family. आपके परिवार से. Your work. आपके काम का वो बाहर. We will meet on Sunday.
हम संडे को मिलेंगे बट मंडे ऑनवर्ड्स पर सोमवार से आई एम बैक इन द वर्ल्ड मैं अपने सांसारिक जीवन दैट्स व्हाट ही इज सेइंग दैट्स द वर्ल्ड सिस्टम और ये तो सांसारिक दिस वर्ल्ड सिस्टम इज पावरफुल और ये सांसारिक नीतियां मानो बहुत इट इज रन बाय द डेविल ये बहुत मजबूत है ये शैतान की ओर से चलाई जाती है पुल्स यू अवे फ्रॉम गॉड और वो खींचती है तुम्हें प्रभु से दूर इफ अगर आई एम गोइंग टू से समथिंग एंड सम ऑफ यू मे गेट ऑफेंडेड और मैं कुछ कहूंगा और आप में से कईयों को बुरा लगेगा आई लाइक इट मुझे अच्छा लगा इफ यू गेट ऑफेंडेड अगर आपको बुरा लगे इट्स गुड फॉर यू ये अच्छा है आप सम ऑफ अस हम में से कई है व्हेन वी लीव संडे जब हम संडे से वी लीव गॉड आउट ऑन मंडे तो हम सोमवार से प्रभु को बाहर रखते थे If you leave God out from Monday to Saturday, अगर आप सोमवार से शनिवार तक प्रभु को बाहर, if you love God on Sunday, अगर आप प्रभु से प्रेम करते हैं संडे को, then leave Him out from Monday to Saturday, पर सोमवार से शनिवार उन्हें बाहर रखते हो, you are a favorite of the devil, तो आप शैतान के सबसे चहेते हो मां, he loves it, उसे बहुत पसंद है ऐसा But if you leave God out from Monday to Saturday, you are His favorite person. तो आप उसके चहेते बन जाते हो सोमवार से शनिवार आपने प्रभु को बाहर Why? क्यों? You are not part of His system. क्योंकि अब तुम उसके रीति के अनुसार चल रहे हो. You left God out of everything. क्योंकि प्रभु को तुमने सारी बातों से बाहर Our life हमारा जीवन starts on Sunday. हमारा जीवन शुरू होता है संडे. We get encouraged on Sunday. और हम संडे को So that God can take us to the next Sunday. ताकि प्रभु हमें दूसरे संडे तक ले सके. And in between we get little doses of God. और फिर बीच-बीच में हमें और थोड़े प्रभु के There is a devotion time with God every morning. और प्रभु के साथ हर सुबह उठ के अकेला समय होता है. There is a time for prayer, for Bible school, for outreach, for all those things. बाइबल का समय होता है, outreach का Those things will carry you through the week. वो सारी बातें तुम्हें पूरे सप्ताह चलाते But if Sunday is the last day, पर अगर संडे ही आपका आखिरी दिन And then it's next Sunday, फिर उसके बाद अगला संडे I am sorry to say this, पर मैं माफी चाहता हूँ ये कहने के लिए Actually, I'm not sorry. या मैं माफी नहीं चाहता You are devil's favorite Christian. तो आप शैतान के सबसे चहेते विश्वासी हो He says, I don't have to bother about this guy. क्योंकि वो कहता है कि मुझे अब इसकी चिंता करने की जरूरत नहीं He is not going to do anything during the week. वो तो कुछ करने वाला नहीं है पूरे सप्ताह Next Sunday we'll see. और अगले सप्ताह देखेंगे poor guy, let him go to church. और इसे जाने दो He'll listen. वो सुनेगा They'll listen. वो सुनेंगे Then they won't do anything. फिर कुछ नहीं करेंगे Temptation. लालसाएं It's not just the enemy, it's the world system it pulls you towards itself. और ये दुश्मनी नहीं पर ये सांसारिक नीतियां हैं जो आपको खींच रही है अपनी ओर Carry your Bibles with you. बाइबल अपने साथ रख Not only for Sunday. सिर्फ रविवार को ही नहीं During the week also. पूरे सप्ताह When temptation comes, जब लालसाएं आएंगी यूज जीसस मेथड यीशु मसीह का तरीका अपनाओ इट इज रिटन कहो उसे कि ये लिखा है स्क्रिप्चर्स एंड रीड और उस खोलो उन वचनों को और पढ़ो डोंट ट्राई टू से आई विल फाइट यू डेविल यू डोंट ट्राई टू कम नियर मी और ऐसे मत कहना मानो शैतान से कि शैतान मैं तुझसे लड़ लूंगा तू मेरे नजदीक मत मच मोर पावरफुल देन यू वो तुमसे कई ज्यादा शक्तिशाली यू विल नॉट लास्ट तुम ज्यादा देर टिक नहीं पाओगे यू ओपन दिस बुक जब आप ये किताब खोलेंगे ही हैज नो आंसर तब उसके पास कोई उत्तर नहीं रहता थ्री टाइम्स इन द बाइबल तीन बार फोर टाइम्स एक्चुअली चार बार बाइबल में बुक इज ओपन और बाइबल जब खुलती है डेविल रन शैतान भाग जाता है कांट स्टैंड वो खड़ा नहीं रह सकता लर्न इट सीखो इस द थर्ड थिंग तीसरी बार दैट ब्रिंग्स टेम्पटेशन जो लालसाएं ले लिया ओल्ड सिन नेचर जो पुराना पापी स्वभाव है रिमेंबर रोमियो चैप्टर 7 और रोमियो का 7 पता है देयर इज अ वॉर वहां पे एक लड़ाई चल रही इन माय मेंबर्स मेरे अंदर Things I want to do, I don't do. जो चीजें मैं करना चाहता हूँ वो नहीं करता। I don't want to do those things I do. जो चीजें मुझे नहीं करनी वो नहीं करता। ऐसी होता है। Things I don't want to do, I do. जो चीजें नहीं करना चाहिए वो मैं कर रहा हूँ। Things I want to do. जो चीजें करनी चाहिए, I don't do. वो मैं नहीं कर रहा हूँ। How many of you struggle with that? कैसा ऐसे ऐसे परेशानी से कितने लोगों को like जूझ रहे हैं? All of us. हम सब all of us हम सब we all have the flesh and don't feel shy about it और हम सब इस पुराने पापी स्वभाव को जानते हैं आप पूरी तरह से जानते नहीं कि सबके अंदर है everyone has it in abundance और सबके अंदर है वो बहुतायत से and this flesh और ये जो पुराना पापी never want you to focus on God ये जो स्वभाव है वो कभी नहीं चाहेगा कि तुम प्रभु the moment you decide जिस क्षण आप ये निर्णय लेते हैं कल से morning tomorrow morning कल सुबह से First thing in the morning, पहली चीज़ जो मैं I am going to get up and I am going to read the Bible every day.
कल सुबह से पहली चीज जो मैं करूंगा वो है बाइबल पढ़ना हर I heard in church. मैंने कलीसिया I'm motivated now. मैं अब पूरी तरह I will read the Bible every morning. मैं बाइबल हर सुबह पढ़ूंगा And pray. और प्रार्थना करूंगा Morning comes. सुबह होती है Before you can get up. पहले जिसके इसके पहले तुम उठ सको Your flesh is woken up. तुम्हारा पुराना पापी The moment your eyes open. तुम्हारी आंखें जैसे खुले I made a commitment. मैंने कल I will read the Bible. मैं बाइबल पढ़ूंगा The flesh will come. और वो जो पुराना पापी सब वो आएगा सोचा little more sleep little more relax और वो पुराना पापी सब इस तरीके से तुम्हें बताएगा कि तू सो जा तू और आराम don't get so excited इतना उत्तेजित मत हो जा God's word प्रभु का वचन relax आराम से relax you had a hard Sunday बहुत मेहनत की तूने so long you worked the whole week कितना मेहनत किया तूने पूरे सप्ताह you need to take care of your body अपने शरीर का भी ध्यान रख I'm giving you good advice. मैं तुझे एक अच्छी सलाह दे रहा हूँ. And what do we do? और हम क्या करते हैं? Right. हाँ, तू सही बोल रहा है. सुना. That's your flesh. यही तुम्हारा पर. What's he doing? वो क्या कर रहा है? He doesn't need your permission for anything. और उसे तुम्हारी अनुमति की जरूरत नहीं. It's built in. और वो उसके अंदर ही. It has got a default setting. और उसके अंदर वो पहले से मानो बनाया गया है इस तरह. Set a full. The moment you want to go towards God. वो जैसे ही तुम प्रभु की ओर मुड़ना चाहते हो इट गेट अप वो उठेगा नो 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 क्यों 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 रिलैक्स नॉट योर जॉब टू गो सोल विनिंग तुम्हारा काम थोड़ी है लोगों को पता है मिशनरीज आर देयर और लोग हैं वहां पे पास्टर्स हैं और मिशनरीज हैं दोस आर वॉकिंग फॉर 30 40 इयर्स यू हैव टू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ 30 40 साल जो प्रभु के साथ चल रहे हैं उनका काम है दैट्स योर मत करो सैटिस्फाई योरसेल्फ अपने आप को संतुष्ट रख You identify with what I'm saying? समझ में आ रहा है क्या मैं बोल रहा हूँ? आपके साथ हुआ ऐसा? मैं नहीं देख रहा हूँ हाँ या ना? Don't worry, it happens to me also. मेरे साथ भी होता है. It's the flesh. ये स्वभाव है. ये enemy. ये जो दुश्मन है. Devil. शैतान. The world system. ये जो संसार की. The flesh. और ये जो स्वभाव है. They will draw you away from God. ये तुम्हें प्रभु की. What's the purpose of the temptation? और ये मकसद क्या है लालसाओं का टू डिस्ट्रॉय यू तुम्हें तुम्हें मानो नाश कर सो योर कैपेसिटी नेवर ग्रोस तुम्हारी क्षमता बढ़े नहीं यू मेक अ डिसीजन टुडे तुम आज एक निर्णय बनाओ राइट नाउ इन योर हार्ट आज एक निर्णय बनाओ अपने हृदय में और आफ्टर सर्विस या फिर सर्विस के बाद और व्हाइल ऑन योर वे होम या घर जाते समय दैट यू वांट टू फॉलो गॉड फुली कि मैं प्रभु के पीछे पूरी तरह से चलना चाहता हूं सोच लिया then watch what happens. और फिर देखना क्या होता है these three friends will come. ये तीन दोस्त आएंगे तो put every stumbling block possible. तो हर एक रुकावट डालने के लिए तुम्हारे रास्ते में so that you don't get to know God. ताकि तुम प्रभु को जान so what's the cure? तो क्या है इसका हल If I don't give the cure, then what's the point of the message? तो फिर अगर मैं हल ही नहीं बता पा रहा हूँ तो इस संदेश का हल क्या? Ephesians chapter 6. Ephesians का 6. Verse 11, 13 and 14. 11, 13 और 14. Three times it says. वहाँ पे ये लिखा है. Stand firm. वो कहता है कि दृढ़ खड़े रहे. Stand firm. दृढ़ खड़े रहे. Stand firm. दृढ़ खड़े रहे. Stand firm in what? किसमें दृढ़ खड़े रहे? The armor of God. प्रभु के उस कवच में. In armor of God. प्रभु के उस कवच. The full armor of God. वो प्रभु का जो पूरा कवच है युद्ध का. You don't pick and choose. वो उसमें उठाते नहीं होंगे ये चाहिए. What is the full armor of God? प्रभु का पूरा कवच क्या है? Truth. सच्चाई. First is truth. पहला सच्चाई. You need it. चाहिए वो. Doctrine. सिद्धांत. Thinking with God. प्रभु के साथ सोचना. What did Jesus say? यीशु मसीह ने कहा. I am the way. यीशु मसीह ने कहा था मैं मार्ग. The truth. मैं सत्य हूँ. The life. मैं जीवन हूँ. You need doctrine every day. प्रभु के साथ सिद्धांतों की हर रोज Second is breastplate of righteousness. और दूसरा है वो धार्मिकता का मानो कवच. कवच. What is behind the breastplate of righteousness? और धार्मिकता के कवच के पीछे My heart. मेरा हृदय. It protects my heart. वो मेरे हृदय. I understand who I am in Christ. मुझे ये समझ में आता है कि मैं यीशु मसीह में कौन हूँ. Bible says he is our righteousness. और यीशु मसीह Bible इस तरीके से कहती है कि यीशु मसीह मेरी धार्मिकता. Peace, the shoes of peace. और जूते. जूते जो है शास्त्र के फायर जीसस इज आवर पीस और यीशु मसीह हमारे साथ वेयर इज द पीस एक्सपीरियंस और कहां पे वो शांति अनुभव होती है माय माइंड मेरे मन में दैट्स व्हाट ही वांट्स वो तो चाहिए हमें इफ यू नो डॉक्ट्रिन
अगर तुम्हें सिद्धांत पता है, your heart is motivated, तुम्हारा हृदय पूरी तरह से उत्तेजित है, you find it easy to share the gospel, तो तुम्हें आसान लगेगा सुसमाचार बांटना, then you need the shield of faith, और फिर तुम्हें वो ढाल चाहिए विश्वास की, because you say, but enemy will throw temptations, क्योंकि जो शैतान है वो तुम्हारे ऊपर लालसाएं फेंकेगा, you need the shield of faith, तो तुम्हें वो धार, Hebrews chapter 12 verse 1 and 2, he Jesus Christ is the author and finisher of our faith, और इब्रानियों का 1:2 में कहता है कि वो हमारा लेखक और पूरा करने वाला the helmet of salvation aur fir top hamare uddhar ka to protect our mind to hamare protect our brain hamare man ko hamare buddhi ko jesus is the captain of our salvation aur yeshu masih mano hamare wo captain hai hamare vishwas god is reminding you are a blood brought child of god aur prabhu hame ye yaad dila rahe hain ki tum ek mulya lahu se khareede gaye ho you are bound for heaven और तुम्हें स्वर्ग के लिए बचाएगा। That's what he wants to tell us. और वही तो हमें सिखाना चाह रहे हैं। He says sword of the spirit. और वो ये कहते हैं आत्मा की तलवार। Which means rhema, not logos, the word given by God. और फिर वो आत्मा की तलवार, वो जो प्रभु का कहा हुआ शब्द, मानो रेमा जिसे कहा जाता है। Use the Bible. और बाइबल का इस्तेमाल करो। And then it says prayer. और फिर कहता है प्रार्थना। You need all those seven things. और ये सातों चीजों की जरूरत है हमें। Okay, do you go out of your house to work half dressed? क्या तुम अपने घर से निकलते हो काम पे जाने के लिए आधे कपड़े पहन के? हाँ या ना? Same way with the armor. और वैसा ही तो होता है इस। You cannot pick and choose. इसमें उठा नहीं सकते कि जो मुझे चाहिए। आज मैं बाइबल लेके जाऊंगा और आज मैं प्रार्थना करूंगा बाकी कुछ नहीं करूंगा। You are exposed. The enemy will get you. और इस तरीके से तुम अपने आप को खुला रख रहे हो मानो वो आप पे दुश्मन आप पे आक्रमण कर सकता है। There is temptation. वहाँ पे लालसाएं हैं। Sent by the enemy. दुश्मन की ओर से। To destroy you. तुम्हें खत्म करने के लिए। But you have the cure. पर तुम्हारे पास उसका हल है। Now we go back to verse 2. और फिर दूसरी पंक्ति की ओर। Bad part is over. अब ये बुरी चीज़ खत्म हो चुकी। Now we talk about the trial. अब अच्छी चीज पर के से हाउ कैन यू से द बैड पार्ट इज ओवर द वर्स्ट इज कमिंग नाउ ट्रायल और तुम कहोगे कि कैसे बुरा अभी खत्म हो गया टेंप्टेशन आई कैन हैंडल बट इट टेस्ट दैट गॉड सेज दिस इज मोर देन यू आई कैन नॉट हैंडल तो लालसा तो समझ में आ रही है अब आप परखे जाने की भी परीक्षाओं की भी बात कर रहे हैं टॉप ऑफ इट और अब उसके ऊपर जेम्स इज सेइंग याकूब ये कह रहा है काउंट इट जॉय क्या आनंद समझो व्हाट्स ही सेइंग वो क्या कहना चाहता है व्हेन प्रॉब्लम्स कम कि जब परेशानियां आती हैं Start singing praise songs. तो वो ये कह रहा है कि अब स्तुति के गाने गाने लगो। Like James. याकूब. I need a meeting with you. मुझे कुछ बातचीत करनी है तुमसे। Like what's wrong with you? क्या हो गया है तुम्हें? And James will say. याकूब कहेगा। Read it. वो कहेगा पढ़ो। There is a purpose behind it. इसके पीछे एक मकसद है। Something I'm saying. वो कुछ तो कहना चाह रहा हूँ। I'm telling you. और मैं कह रहा हूँ। When you are in a trial. कि जब तुम परीक्षाओं में पढ़ो। You're always in something. किसी ना किसी बात में Someone said, किसी ने कहा Either you are in a trial, क्या तुम एक परीक्षा में हो or you're getting into one, या फिर परीक्षा में जा रहे हो or you're getting out of one, या फिर परीक्षा से बाहर निकल रहे हो You're always in somewhere around it. कहीं इन्हीं तीन हिस्सों में either entering a trial, you're in a trial or you're getting out of one. या तो परीक्षा में जा रहे हो या परीक्षा में हो या परीक्षा से बाहर निकल रहे हो It's a circumstance. ये एक परिस्थिति है Allowed by God, प्रभु की ओर से, to develop you spiritually. वो प्रभु की ओर से दी गई ऐसी परिस्थिति है जो तुम्हें बढ़ाए। John chapter 16, Jesus said, in this life you will have trouble. यूहन्ना 16 में प्रभु कहते हैं कि इस दुनिया में तुम्हारे ऊपर परीक्षाएं होंगी। But I have overcome the world. पर मैंने दुनिया को जीत लिया है। So there is going to be trouble. तो परीक्षाएं आएंगी। It will happen. ये होगा हमारे। But what do we do there? पर क्या करेंगे हम? In the life of the believer. और विश्वासी के जीवन में। And in the life of the non-believer. और अविश्वासी के जीवन में। Both will have trials and circumstances. दोनों के पास परीक्षाएं और परिस्थितियां आएंगी। The believer. विश्वासी जो है knows the purpose. वो जानता है कि क्या मकसद है इसका the non-believer और जो अविश्वासी has no idea. उसको कुछ भी नहीं पता It's like the sculptor. और ये मानो वो जो मूर्तिकार है उसकी तरह है He takes a piece of marble. वो एक मानो And little by little, वो एक पत्थर का टुकड़ा लेता है उसको मानो And makes an image. तोड़ रहा है उसको कुछ बनाने की कोशिश कर रहा है Same with God's instruction. और उसी तरीके से प्रभु ही हमारे ऊपर परीक्षा So little parts of us. और वो छोटे-छोटे हिस्सों को मानो निकाल रहा है जीवन से. Whichever trial you are in. जिस किसी परीक्षा में तुम हो.
God has a purpose. प्रभु का एक मकसद है. God has a purpose. प्रभु का एक मकसद है. Your faith is being tested. तुम्हारे विश्वास को परखा जा रहा है. In school. स्कूल में. Whenever we would the exams would approach. जब कभी परीक्षाएं शुरू होने वाली रहती हैं. We had a group of friends. एक दोस्तों का ग्रुप था हमारा. We would tell the teacher. हम टीचर को बोलते थे. Exams are coming. परीक्षाएं आने वाली हैं. We are ready. हम तैयार हैं. We are ready. हम तैयार हैं. And the teacher would say. टीचर कहती थी. We'll see. हम देखेंगे. We'll see when the results come. कि जब रिजल्ट आएगा. On the day of exam, we'll see how ready you are. जब परीक्षा होगी उस दिन पे देखेंगे कितना तैयार होते हैं. That's how we are. वैसे ही तो हम हैं. In our lives. हमारे जीवनों में. We think. हम सोचते हैं. God. प्रभु. We are ready. हम तैयार हैं. But when the exam comes. पर जब परीक्षाएं आती हैं. Why did it come? क्यों? Like, if you go to an examination center. जब तुम एक एग्जाम के हॉल में जाते हो. You don't see kids standing, sitting down, laughing, having, eating vada pav and other stuff. और ऐसा नहीं होता कि बच्चे वहाँ बैठ के मजा कर रहे हैं, आराम से वड़ा पाव खा रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता. And the parents ऊपर बेटा कुछ खाएगा, पानी पी ले. अच्छे से याद है ना, सब याद है ना, हॉल टिकट लिया. No child is like happy. They are all like कुछ है कि. और माँ बाप उनकी चिंता कर रहे हैं, उनको बता रहे हैं, संभाल रहे हैं, और वो खुश नहीं है बच्चे वहाँ पे. कोई भी ऐसा टेंशन. और वो टेंशन. Why? क्यों? I'm going to give the exam. क्योंकि मैं परीक्षा देने जा रहा हूँ. I hope I don't forget anything. अब ऐसा ना हो कि मैं कुछ भूल जाऊँ. One month before, how was the attitude? पहले कैसा था? एक महीना पहले स्वभाव. Before the exam. कैसा था स्वभाव? खेल लेंगे, रात को पढ़ लेंगे. Right now is the time to play. That's how we were, right? ऐसे तो हम थे. Same thing in our spiritual lives. आत्मिक जीवन में भी ऐसा ही हो. We think. हम ऐसा सोचते हैं. हो जाएगा. इसके जीवन में मेरे को होता तो मैं. I would have been like this. And when it comes, like. You don't know what to do. और माना इस तरीके से होता है कि दूसरे के जीवन में तो कहते हैं कि हाँ मैं कर लेता, पर जब खुद के ऊपर आती है परीक्षाओं में आते हो तो सोचने लगते हैं. Everyone wants to grow. हर एक बढ़ना चाहता है. But no one wants the test. किसी को भी परीक्षाओं में नहीं पढ़ना है. Is there another way? और कोई तरीका नहीं है इसको करने का. And remember this. और ये याद रखना. You are a Christian. आप एक विश्वासी. God sends these things to us. यीशु प्रभु हमारे ऊपर ये चीजें भेजते हैं. Not to put us down. हमें नीचा गिराने के लिए नहीं. Lift us up. हमें ऊंचा उठाने के लिए. When you pass a test. जब एक परीक्षाओं से. You go to the next class. आप पास हो जाओगे तो दूसरी क्लास में. Then you go to the next class. फिर और एक क्लास आगे बढ़ोगे. When I was in ninth standard. जब मैं नवीं कक्षा में था. I was 14 years old. मैं 14 साल का था. In my class. मेरे क्लास में was a guy. एक लड़का था. His name was Anand. उसका नाम आनंद था. He was 23 years old. वो 23 साल का था. He tried to pass ninth 8 times. उसने नवीं कक्षा 8 बार पास करने की कोशिश की. Never passed. कभी पास नहीं हुआ. I went to 10th and got out of college, got into college. He was still in 9th standard. और मैं 10th 10वीं कक्षा में चला गया, कॉलेज में चला गया, वो फिर भी 9th में ही था. How do you grow in life? कैसे बढ़ते हो अपने जीवन में? You pass the test. परीक्षाओं को पास. Don't leave the test halfway and run away. और परीक्षाओं में आधा अधूरा छोड़ के भाग मत जाओ. Trouble comes, don't leave. नहीं, छोड़ो यार, and walk away. No. मुसीबत या परीक्षाएं आती है तो उसे आधा अधूरा छोड़ के भाग मत जाओ. Stand firm. खड़े रहो. Count it all joy. उसे पूरे आनंद की बात. How can I do this? कैसे मैं कर सकता हूँ? First Peter chapter 4 verse 10. पहला पत्रस 4 verse 10. Manifold grace given to you. और वो उस वहाँ पे क्या है कि तुम्हें अनुग्रह दिया गया है हर तरह का. It's the same word used here, like various. It's the manifold poikilos grace given to you. और वो वहाँ पे वो जो शब्द इस्तेमाल किया गया कि हर प्रकार का अनुग्रह दिया गया, वो उसी तरीके का शब्द. That's why Paul would say. और वो पॉलुस इसलिए कहता है. The thorn is given to me. ये जो काटा मुझे दिया है. I prayed to the Lord 3 times. कि मैंने प्रभु से 3 बार विनती की. Take it away. ले लो प्रभु. God wouldn't take it away. प्रभु नहीं लेते. And he said. और उसने कहा. My grace. मेरा अनुग्रह. Is sufficient for you. तेरे लिए काफी है. So what is Paul's attitude? तो पॉलुस का स्वभाव कैसा है? If this is not going. अगर ये नहीं जा रहा है. If this is a blessing. अगर ये आशीष है. Imagine what the blessing will be. तो सोचो आशीष क्या होगी. So he says, आने दो आप. तो वो कह रहा है मोर कम. तो वो इस तरीके से कह रहा है कि और इफ द प्रॉब्लम इज अ ब्लेसिंग. क्योंकि अगर परेशानी मेरे लिए आशीष. गॉड इज गिविंग मी ग्रेस इन द प्रॉब्लम.
अगर वो मुझे अनुग्रह दे रहे हैं उस जगह, imagine what the blessing will be like. तो सोचो वो आशीष कैसी होगी. It happened. And he says, when I am weak. और वो कहता है कि जब मैं कमजोर हूँ. I am strong. तब मैं I am strong. जब मैं निर्बल हूँ तब मैं बलवंत. When I am weak, then I am strong. जब मैं निर्बल हूँ तब मैं बलवंत हूँ. God will not stop till you pass the test. प्रभु रुकेंगे नहीं जब तक तुम परीक्षाओं को पास करो. What समझ गए? How will you grow? कैसे बढ़ोगे तुम अपने जीवन of test. परीक्षाओं के If you try to avoid it, अगर तुम उससे it'll come from somewhere else. तुम उसे अनदेखा करने की कोशिश करोगे तो वो man wanted to be a young man wanted to be a doctor. और एक युवक मानो डॉक्टर बनना चाहता था. He went to the medical school. और वो मेडिकल स्कूल में. It's a fake story, but just to win the point. और झूठी कहानी है पर खाली बताने के लिए क्या मुद्दा है. मुद्दा बताने के लिए स्टोरी. ओके. There he went. वो गया. I want to be a doctor. उसने कहा मैं डॉक्टर बनूं. वो उसने पढ़ाई की. Then the time came for exams. फिर परीक्षा का समय है. Exams? उसने कहा परीक्षा. This university is not good. ये अच्छी university. This medical school is not good. ये अच्छी नहीं है. I'll join another one. मैं दूसरी स्कूल. He left it, went to another one. वो उस स्कूल को छोड़कर दूसरी. Stayed there for some time. कुछ समय वहाँ पढ़ाई किया. Exam came. फिर परीक्षा है. Again exam? वो है. This is the medical school also is not good. ये भी अच्छी स्कूल नहीं है. I'll go to another one. फिर मैं दूसरी स्कूल में जाऊँगा. He kept going to different medical schools. और वो अलग-अलग medical schools में गया. He never became a doctor. कभी doctor नहीं बना. Because he never passed the exam. क्योंकि कभी परीक्षा पास ही नहीं की. Same way with us. हमारे साथ भी ऐसा ही है. You can avoid. हम अनदेखा कर सकते. You can stay away. दूर रह सकते. But God allows those tests to come. पर प्रभु आने देते हैं उन परीक्षा. Don't quit. हार मत मानो. Don't go back. पीछे मत हटो. Don't say it's not for me. ये मेरे लिए नहीं है. Stand firm. दृढ़ खड़े रहो. Stand firm. दृढ़ खड़े रहो. It's for your good. ये तुम्हारी God is going to develop you. प्रभु तुम्हें God is going to take you to the next level. प्रभु तुम्हें और Don't resist it. और उससे रोको मत. Why Lord? ऐसे मत कहो मेरे साथ क्यों? Don't complain. और कुड़कुड़ाओ मत. Don't seek revenge. और बदला लेने की. Don't get bitter. और कड़वाहट मत. It happened. होने दो. When it's God, it's work done in you. जब उसका कार्य तुम्हारे अंदर. God will promote you. प्रभु तुम्हें ऊपर ले. God will promote you. प्रभु तुम्हें ऊपर ले. There's a work there. और फिर Don't try to run away from God either. और फिर भागो मत प्रभु से भी. मैं चर्च नहीं जाऊंगा तो परमेश्वर मेरे पीछे नहीं आएगा. ज्यादा आएगा. You try to run away from God, you will find you everywhere. और अगर तुम भागने की कोशिश करोगे प्रभु तुम्हें हर जगह. The natural man does not know God, right? और जो स्वाभाविक सांसारिक व्यक्ति है उसको नहीं पता प्रभु क्या. The spiritual man knows God and lives godly. और वो आत्मिक व्यक्ति है वो जानता है प्रभु को और आत्मिक रूप से रहता है. The carnal believer. पर वो जो सांसारिक विश्वासी है. He's a believer, वो विश्वासी है but lives like a worldly. पर सांसारिक लोगों की तरह रहता है. You know who's the most troubled person? जानते हो सबसे परेशानी में जीने वाला व्यक्ति कौन है? Carnal believer. सांसारिक विश्वासी. He's running away from God. वो प्रभु से दूर भाग रहा है. And wherever he runs, और जहाँ कहीं भी भाग रहा है he finds God. प्रभु वहाँ पे मिलते हैं उसको. God won't let him go. प्रभु से जाने नहीं. Remember the prodigal son? जानते हो उस उड़ाऊ When he ran away, did what he wanted, then what did he remember? My father's house. और जब वो दूर चले गया था और My father's house. कर दिए थे उसे क्या याद है कि मेरे पिता के घर. God is there. और भागो मत प्रभु वहां पे है. We are all going through something right now. हम सब किसी ना किसी परिस्थिति से गुजर रहे हैं. Each one of us sitting in this room. हम सब जो यहाँ पे मौजूद हैं. Some of us are smiling. कुछ हम में से अच्छे से मुस्कुरा रहे हैं. We are showing no problems. और हम में से ऐसे मुस्कुरा रहे हैं कि कोई परेशानी नहीं है. But deep inside. और अंदर. Each one of us. हमारे सब के अंदर. Is going through our specific trial right now. एक कोई ना कोई परीक्षा चल रही है. God has created that trial for us right now. प्रभु ने उस परीक्षा को हमारे लिए बनाया है अभी. You cannot say I have no trials in my life. तुम ये कभी नहीं कह सकते कि मेरे अंदर कोई Each one of us in this room is having something going on in our life right now. हमें से हर एक के साथ कुछ ना कुछ चल रहा है जो इस कमरे में बैठे हैं परीक्षा. Don't resist it. उसे रोको मत. Pass it. उसे पूरा करो. With God's help. यीशु मसीह की मदद. Get through it. उसके पार निकल आओ. There is a way of escape. वहाँ पे एक मार्ग बनाया How है. How do you get out of it? कैसे बाहर निकलोगे? Pass it. उसे पास कर. Let God help you in it. प्रभु को मदद करने दो. How do you do it? कैसे करोगे? It hurts. बुरा लग रहा है. It's painful. चोट लग रही है. How do I do it? कैसे करूँ? I can't find the answer. मुझे उत्तर नहीं मिल रहा है. Of course we cannot. हम नहीं कर सकते. But what's the attitude? पर स्वभाव कैसा है? And that's where James is saying. और वहाँ पे ही तो याकूब कह रहा है. Count it all joy. और इसे पूरे आनंद की बात है.
पर मैं इसे पूरे आनंद के लिए कैसे समझूं? कैसे तुम अपेक्षा कर रहे हो मैं ऐसा रहूं? You have the Holy Spirit. तुम्हारे अंदर पवित्र आत्मा है. You have the body of Christ. तुम्हारे पास मसीह की देह है. You have the Bible. तुम्हारे पास बाइबल है. That's how you count it all joy. इसी तरीके से तुम इसे पूरा आनंद ले लो. और तुम अकेले नहीं कर पाओ. You cannot handle this alone. अकेले नहीं कर पाओ. Each one of us has a trial right now. हर एक के अंदर अभी एक परीक्षा है. And we need each other. और हमें एक दूसरे की जरूरत है. That's why we stay close to each other. और इसीलिए तो एक दूसरे के बहुत निकट रहते हैं. Because we need each other. क्योंकि हमें एक दूसरे की जरूरत है. We need this time together. हमें एक दूसरे की बहुत जरूरत है. He doesn't say be happy. और वो ये नहीं कह रहा है खुश रहना. That would be crazy if you'd say be happy. और वो मानो पागलपन की बात होगी अगर कहेगा खुश रहो. Because happiness is circumstantial. क्योंकि खुशी मानो परिस्थितियों पे निर्भर करती है. If you were sad coming in, अगर उदास थे आते समय, you had a financial problem, एक आर्थिक समस्या थी, and someone at the door gave you 1 crore, और किसी ने दरवाजे पे आते ही 1 crore थमा दिया, suddenly your mood will change. मन बदल जाएगा. I had a problem. एक परेशानी थी. 1 crore? 1 crore दे दिया. Happiness. खुश. But you come. पर तुम आओ वहाँ. The problem doesn't go. और दिक्कत नहीं जाती. God speaks to you. प्रभु तुमसे बात करता है. Inside you have happiness and peace now. अब अंदरूनी रूप से तुम खुश. You are smiling. शांति. And someone else, problem है? No, और problem बढ़ गया है. But I know God is in control. That's joy. और मानो इस तरीके से होता है कि वो एक आनंद की बात है. You see, the problem is not gone. और वो दिक्कत गई नहीं, परेशानी गई. It's become worse. और खराब हो गई. But पर I know. पर अब मैं जानता हूँ. God is in control. प्रभु पूरे नियंत्रण में. That's what James is saying. याकूब यही तो कहना चाहता है. Count it all joy. इसे पूरे आनंद की बात. Because the testing of your faith has a purpose. क्योंकि तुम्हारे विश्वास का परखा जाना एक मकसद के कारण. What did we say? क्या कहा? Your faith will produce something. और तुम्हारा विश्वास जो है वो किसी चीज को उत्पन्न करेगा. I gave this illustration in the morning. I'm going to give it again. और मैंने ये उदाहरण सुबह दिया था, मैं फिर से कहने वाला हूँ इसको. A pastor's daughter. एक पासवान की बेटी. Was in the hospital. वो अस्पताल में थी. She was about to give birth to a baby. वो एक बच्चे को जन्म देने वाली थी. So the pastor ran to the hospital. तो पासवान उसे लेके दौड़ा अस्पताल में. She was in pain. पूरी तरह से दर्द. Lot of pain. बहुत सा दर्द था. Lot of pain. बहुत दर्द हो रहा. She is lying down there. वहाँ पे लेटी हुई है. And she's telling her father. और वो अपने पिता से. I have never had so much pain in my life before. वो इस तरीके से कह रही थी कि ऐसा दर्द मुझे कभी महसूस नहीं हुआ. I thought I was going to die. और मुझे ऐसा लगा कि मैं मरने वाली. And in spite of that. और उसके there is this doctor who's telling me push push. और उसके बावजूद एक डॉक्टर इस तरीके से कह रहा है कि और धक्का लगाओ, और जोर लगाओ. Like there is so much pain. कि इतना दर्द है. I cannot bear it. अब मैं इसे सह भी नहीं. As the doctor keeps saying push. और डॉक्टर इस तरीके से कह रहा है और जोर लगाओ, और ताकत लगाओ. Pastor said relax. Doctor said by 5:30 you should be able to deliver. और पासवान इस तरीके से कहता है कि चिंता मत करो, डॉक्टर ने कहा है 5:30 तक तुम्हें जो है. But the baby had different plans. पर बच्चे के कुछ अलग ही योजना थी. The baby said 9 months I've stayed here. 9 महीने मैं यहाँ पे रह चुका हूँ. I'll wait little longer. तो और देर तक रुकूंगा. The pain increased. और दर्द बढ़ गया. She had to push more. और जोर लगाना पड़ा. In the end. और अंत में. And the baby was born. जब बच्चा जना. And the baby was given in her arms. और जब उस बच्चे को गोद में दिया गया माँ के. The pastor asked the daughter. पासवान ने पूछा अपनी बेटी से. Was it worth it? क्या ये तुम्हें लगा कि ये सब योग्य था? जो आप so much pain to bear, was it worth it? कितना दर्द जो सहा, क्या वो योग्य था तुम्हें? She said, of course. उसने कहा क्यों नहीं? The baby was coming. मेरा बच्चा आ रहा था. The baby was coming. ये बच्चा आ रहा था. The pastor asked. पासवान ने पूछा. Would you want to go through this pain again? क्या इस दर्द से दोबारा गुजरना चाहिए? Of course. उसने कहा क्यों of नहीं? Of course. क्यों नहीं? The baby will come. बच्चा आएगा. What was she saying? क्या कह रहा है? There is a fruit that's going to happen in the end. के फल निकलने वाला. Pain is there. यहाँ पे दर्द है. There is a fruit at the end. पर उसका एक फल निकलता है. It's worth it. ये योग्य है. Now, if you have a kidney stone pain. अगर किडनी स्टोन का दर्द है. You will not say. क्या नहीं कहो? आने दो वापिस. You won't say. नहीं कहोगे. Oh no. कहोगे नहीं. Not that pain. वो दर्द नहीं. नहीं चाहिए. Right, ladies?
what's happening there? क्या हो रहा था वहाँ पे? There is a purpose. वहाँ पे एक मकसद था. Jesus. यीशु मसीह. Was found in you. तुम्हारे अंदर उत्पन्न. You became a little more like Jesus. तुम थोड़े और यीशु की तरह. Little more like Jesus. थोड़े और यीशु की तरह बन गए. 1 Peter 1:7. पहला पत्रस This testing of your faith. ये जो तुम्हारा परखा जाना है. Is much more precious than gold. वो उससे भी ज़्यादा मूल्यवान है जो सोना होता है. So keep pushing. तो जोर लगाना है. When do I do this? ये जोर कब तक लगाना है? Ask any goldsmith. उस सुनार को पूछो. When does he keep the fire on? कब तक उसको वो आग में रखता है? Under the gold. वो उस सोने को आग में कब तक रखता है? Till the time he sees his reflection in the gold. कि जब तक उसे अपनी परछाई नहीं दिखती या अपना प्रतिबिंब नहीं दिखता. That's how the test goes. और इस तरीके से ही वो परखा जाता है. God wants you to grow. प्रभु तुम्हें चाहता है तुम God wants you to grow. प्रभु चाहता है तुम stronger. मजबूती से. More like Jesus. यीशु मसीह की तरह. Hebrews 12:2. इब्रानी 12:2 कहता है. What's the result? और उसका परिणाम क्या है? फल क्या निकलता है? Last 5 minutes. अंत के 5 मिनट. What's the result? उसका परिणाम क्या है? First one is joy. पहला है आनंद. दूसरी पंक्ति. Joy. Count it all joy. 12:2 में लिखा है उसे और Count it all joy. पूरी तरह से आनंद समझो. We talked about it. हमने इसके बारे में बात की. The pregnant woman. वो जो गर्भवती. Jesus is being formed. यीशु मसीह. Second. दूसरी. दूसरी बात. Your faith produces endurance. और तुम्हारा विश्वास जो है वो धीरज को उत्पन्न करता है. धीरज नहीं, endurance, maturity. वो तुम्हें परिपक्व बनाता है. The word is telios. He will mature you. और वो तुम्हें परिपक्व बनाता है. Telios. The testing of your faith will mature you. और जो परखा जाना है वो तुम्हें और परिपक्व बनाएगा विश्वासी जीवन में. Steadfast. और वो तुम्हें पूरी तरह से मानो एक साथ रहने के. Will have patience. तुम्हारे अंदर धीरज बढ़े. Will have patience. तुम्हारे अंदर धीरज बढ़े. That's what he's saying here. और वही वो कह रहा है. Not patience for anything else. पर धीरज किसी और चीज के लिए नहीं. But patience for what? पर धीरज किसके लिए? That when trials come. और जब तुम्हारे ऊपर परीक्षाएं आएगी. You will be able to face them. तो तुम उसे उसका सामना कर सकते. You will be able to handle them. तुम्हें उसका सामना. That's what he's saying here. और वही तो वो कह रहा है. Third. तीसरी बात. Verse 4. चौथी. But let. पर सारी. Endurance or peace, patience have its perfect result. और वो ये कह रहा है कि पर धीरज को अपना पूरा काम करने दो. Does not mean that you will be sinless. इसका मतलब ये नहीं कि तुम पाप रहित हो जाओगे. So that you will be perfect and complete. तो वो ये इस तरीके से कहता है कि तुम पूरी तरह से सिद्ध हो जाओ. It does not mean you will be sinless. इसका मतलब ये नहीं कि तुम पाप रहित हो जाओगे. But you will have the capacity now. पर तुम्हारे अंदर वो क्षमता होगी. You have the capacity now. पर तुम्हारे अंदर वो क्षमता होगी. When sports people, when people in sports. जो लोग स्पोर्ट्स in boxing खेलते हैं, खेलकूद में रहते हैं. They keep punching at a bag. वो एक बैग को मानो उसको मुक्का मारते रहते हैं. उसको मुक्का मारते रहते हैं. Why? क्यों? That makes them stronger and keeps increasing their capacity. क्योंकि वो उसे मुक्का मारने के लिए running because it increases his capacity. क्योंकि वो उसकी क्षमता बढ़ाता है. प्रकाश runs marathon because it keeps increasing his capacity. और प्रकाश मैराथन भागते हैं ताकि उनकी वो कितने भागे last year? Last year कितने मैराथन भागे? 21. Okay. Endurance. 21 marathons he ran. 21 दौड़ कर चुके हैं वो अब तक. I will never ask him again. I'm already tired. सुन के ही थक गए. But what? पर क्या होता है? Endurance. सहना. It produces strength. वो क्षमता बढ़ाता है. So when it happens next time the trial comes. और फिर अगली बार जब वो परीक्षा. You will not be able only to handle it. तुम सिर्फ उसे संभाल ही नहीं पाओगे. You will run with it. तुम उसके साथ दौड़ सकते हो. Now you can carry it. अब तुम उसे उठा सकते हो. You don't find it a problem anymore. अब तुम इसे दिक्कत नहीं मानते हो. You have a problem. तुम्हारे अंदर एक परेशानी. You find someone else as a problem. तुम किसी और को ढूंढते हो जिसके पास. You are both in the same problem. दोनों एक ही परेशानी. Suddenly you have the capacity now. अब तुम्हारे अंदर. And you begin to go and tell the person, "Hey, listen, Jesus will handle it." और तुम अब कह सकते हो उस व्यक्ति से. Where did you develop the capacity? तुम्हारे अंदर वो क्षमता कहाँ से आई?
when the work of God has its work complete in you, it will mature you. जब प्रभु का कार्य तुम्हारे अंदर अपने आप को पूरा कर चुका है तब तो वो तुम्हें परिपक्व बनाएगा। Don't worry about what people say. उसका मत सोचना कि लोग क्या कहें। What people complain. लोग क्या कुड़कुड़ाएं। When your the work in you is ready. जब तुम्हारे अंदर कार्य you are becoming more like Jesus. तुम जब प्रभु and anyone else has the same problem. और फिर किसी और के पास you will find yourself going to the person and saying, hey, relax, sir, these things happen. And you're like, everything okay with you? No, I'm going through the same thing. और तुम इस तरीके से कह सकते हो उस व्यक्ति को जाके कि चिंता मत करो सब ठीक हो जाएगा और वो व्यक्ति कहता है तुम्हारे साथ सब ठीक है तो तुम कहते हो नहीं मैं भी उसी परेशानी I'm in the same position. मैं वो वैसी ही परेशानी में हूँ God works his complete work in you. और प्रभु अपना कार्य पूरा करता है That's why Mukesh and his family are here today. इसीलिए तो मुकेश और उनका परिवार Because Krishna is taking his dad there. क्योंकि कृष्णा अपने पिताजी को वहाँ पे लेके जा रहे हैं And then he finds someone who is going through the same problem. और फिर वो किसी और को देखते हैं उसी But the work of God is going on inside his life. पर प्रभु का कार्य चल रहा है उसके जीवन में time to share with someone. तो वो लोगों से बांटता है Sunday evening leave his father in the hospital. Go to the Tata hospital and bring his family to church. और फिर शनिवार के शाम को अपने पिता को छोड़ के किसी और के पास जाके उनको लेके आ Where do you get this strength? ये क्षमता कहाँ से आती है? ये ताकत कहाँ से आती है? Into you. प्रभु डालते हैं ये चीजें। He makes you perfect and complete. वो तुम्हें सिद्ध करेंगे और He builds you up. वो तुम्हें पूरी तरह से And you cannot buy these things. और ये चीजें खरीदी नहीं जा सकती। You can wish for them, they will never happen. तुम इनको सोच सकते हो काश मेरे साथ होता ऐसा। It will go through, you have to go through the process. पर तुम्हें उस क्रिया से गुजरना पड़ेगा। And when this work is complete, पर ये कार्य जब पूरा हो, चौथी पंक्ति, you will lack nothing. और तुम्हें कोई चीज़ की घटी नहीं। Ending of verse 4. और मुझे चौथी पंक्ति की अंत पसंद है। You will lack nothing. तुम्हें कुछ घटी ना होगी। Lack nothing. कुछ घटी ना होगी। Imagine. ये सोचो If you will lack nothing, अगर तुम्हारे पास ऐसा हो कि कोई बात की घटी नहीं Do you think the enemy wants you to be in that place? क्या सोच सकते हो कि दुश्मन चाहता है कि तुम ऐसी जगह That you come to a place where you don't want anything? कि तुम ऐसी जगह पे आ जाओ जहाँ पे तुम्हें कमी ना हो Met by God. हर जरूरत यीशु मसीह no, कर दिए नहीं that's why he will come and rob it from you और इसीलिए तो आके वो छीनना चाहता है that's why he throw the temptation at और इसीलिए तो वो लालसा because he does not want you to be in that place क्योंकि वो नहीं चाहता because if you are in that place क्योंकि अगर तुम ऐसे स्थान पे आ जाओ you become an effective witness for Jesus Christ क्योंकि तुम एक असरदार विश्वासी बन जाओगे प्रभु के और गवाह बन you will become a witness संतुष्ट हो बट पर पास द टेस्ट वो परीक्षा है पास जीसस हेल्प्स यू यीशु मसीह हिब्रूज 2:18 इब्रानी के 2:18 चाहे कुछ भी हो जाए Jesus comes to your help. That's important. यीशु मसीह तुम्हारी मदद के लिए आते हैं Remember, you are never alone in the trial. और ये याद रखना कि कभी भी अकेले नहीं हो परीक्षा Imagine Matthew chapter 14. और मत्ती का 14 याद रखना Jesus is in the boat. यीशु मसीह नाव में है। storm outside. वहाँ पे एक तूफान है। Disciples are shouting afraid. और वो चेले जो घबरा चुके डर रहे हैं क्यों Jesus is on the boat. यीशु मसीह वहाँ पे नाव में पर वो सो रहे हैं That's how we feel sometimes. हमारे साथ भी ऐसा है। Jesus loves me, but he's sleeping right now. No, he's not sleeping. यीशु मसीह मुझसे प्रेम करते पर अभी वो सो रहे हैं। His eyes are always upon you. Deuteronomy 32 verse 8. His eyes are always upon you. और व्यवस्था विवरण 32 कहता है कि उसकी आंखें हमेशा तुम पर लगी हुई हैं। तुम पर लगी हुई The keeper of Israel never sleeps nor slumbers. और वो जो इज़राइल का रखवाला है वो कभी सोता नहीं और कभी ऊँगता नहीं He's always looking at you. वो हमेशा तुम्हारी His eyes are always focused on you. वो तुम्हारी और देख रहा है। The storm may happen. वो तूफान आएगा। But Jesus is in the boat. पर यीशु मसीह नाव में है। I don't see him. मैं उसे देख नहीं सकता। Why? क्यों? You're looking at the storm. That's why. क्योंकि तुम तूफान की ओर ध्यान दे रहे हो। Look at him. उनकी ओर ध्यान दो। Looking unto Jesus. यीशु मसीह के ध्यान दो। Hebrews 12:2. Looking unto Jesus. इब्रानी 12:2 The author and finisher of our faith. अपने विश्वास के लेखक का और पूरा करने वाले। Who endured the cross. उसने जिसने क्रूस को सहा। The joy that was set before him. वो जो आनंद उसके सामने रखा गया। How can the cross be a place of joy? वो क्रूस कैसे आनंद की जगह हो सकता है? He's teaching you. वो सिखा रहा है। These things will happen. ये चीजें होंगी तुम्हारे साथ। These things will happen. ये चीजें होंगी तुम्हारे We are sinners by nature.
हम स्वभाव से ही पापी हैं। We are sinners by nature. स्वभाव से ही पापी। But God wants to develop us into the image of His Son. पर प्रभु चाहते हैं अपने बेटे की छवि में हमें बनाना। From a sinner to get into the image of Christ, there has to be some work to be done. और पापी से प्रभु के बेटे के चित्र में आने के लिए, चरित्र में आने के लिए एक कार्य किया जाना जरूरी है। It'll take time. समय लगेगा इसको। Don't resist that process. पर उसका नकारो मत उसके लिए। Do you want to be like Christ? क्या बनना चाहते हो ये? Pastor, that's a silly question. और कहोगे पासवान ये कैसा सवाल पूछ रहे हैं? Of course you want to be like. हाँ बिल्कुल मैं बनना चाहता हूँ। We all want to. हम सब बनना चाहते हैं। Be like Him, there is a process. पर उनके जैसे बनने के लिए एक कार्य God will give you promises in this time. और प्रभु तुम्हें वादे देंगे इस समय में। Write those promises down. उन्हें लिख लेना तुम्हारे। Someday you will encourage someone else. किसी और को जाके प्रोत्साहन। And if another test comes, और फिर कोई अगली परीक्षा। You look at the promise and it will remind you. और तुम उस वादे को देखोगे और कहोगे। God is faithful. प्रभु विश्वासी। Sometimes God gives the promise. कभी-कभी प्रभु वो वादे देता है। And exactly opposite of that is happening in your life. और उसका बिल्कुल विरुद्ध हो रहा है तुम्हारे। Exactly opposite of that is happening. बिल्कुल विरुद्ध चल रहा है तुम्हारे जीवन। Revelation 3:10 is a promise. और प्रकाशित वाक्य 3:10 एक वहाँ पे वादा है। I will keep you away from the hour of difficulty. और वहाँ पे लिखा है कि मैं तुम्हें उस घड़ी से दूर रखूँगा, उस समय से दूर रखूँगा जहाँ पे तुम्हारे अंदर कठिनाई है। You know when I got that verse? पता है कब मिला वो? When I was in difficulty. तो जब मैं परीक्षा में था तभी मुझे। What is this verse, God? अभी ये क्या? I will keep you away from the hour of testing. अरे testing चालू हो गया, and you saying I'll keep you away? आप कह रहे हो कि मुझे दूर रखोगे, अभी मेरी परीक्षा चल रही है। Exactly opposite is happening. उसका बिल्कुल विरुद्ध चल रहा है मेरे जीवन। But you wait for a little while. और थोड़ी देर के लिए रुकना। Then you'll say correct verse. फिर कहोगे नहीं नहीं ये सही। Worse could have happened, but God was there. पर इससे बुरा हो सकता था, पर you see, you see the Bible. Bible देख रहे हो? You see problems happening in the life of Abraham. अब्राहम के जीवन में दिक्कतें आती हैं। Turn a few pages. कुछ और पन्ने मोड़ना। God is faithful. प्रभु विश्वासी होंगे। There's a problem in Joseph's life. यूसुफ के जीवन में परेशानी होती है। Turn a few pages. कुछ और पन्ने मोड़ना। God is faithful. प्रभु विश्वासी होंगे। You see the life of Moses. मूसा के जीवन में। Trouble is happening in his life. दिक्कतें आ रही हैं उसको। Turn a few pages. और पन्ने मोड़ना। You see the problem in Elijah's life. और एलाइजा के लाइफ में। Turn a few pages. और God is faithful. प्रभु उनके साथ। Problem in David's life. दाऊद के जीवन में परेशानी। Turn a few pages. और पन्ने मोड़ना। God is faithful. प्रभु विश्वासी होंगे। Isaiah's life. यशायाह के जीवन में। Turn a few pages. और पन्ने मोड़ना। Jeremiah's life. यर्मिया के जीवन में। Turn a few pages. और पन्ने मोड़ना। Jesus's life. यीशु मसीह के जीवन में। Turn a few pages. और कुछ पन्ने मोड़ना। Paul's life. पौलुस के जीवन। Turn a few pages. और कुछ पन्ने मोड़ना। Your life. अपने जीवन। My life. आपके जीवन। Turn a few pages. और पन्ने मोड़ना। God is faithful. प्रभु विश्वासी। वो सारी बातों से मार रहे और वो तुम्हें ऊपर लेके जाएंगे। And he will say, this was not in vain. और वो this was not in vain. और वो God matured me. प्रभु ने मुझे and every promise he gave, it seemed like an opposite thing was going on. और सारे वादे जो उन्होंने दिए वो सारी चीज मेरे विरुद्ध चल रही है मानो. But God is faithful. पर प्रभु विश्वासी योग्य है. In the end it works out. और अंत में सब कुछ सही हो जाता है. In the end. अंत में. We always win. हम सब जीतते हैं। We always win. हम सब जीतते हैं। If not here, then we are there. We always win. अगर यहाँ नहीं तो वहाँ हम सब जीतते हैं। We always win. हम सब जीतते हैं। If we don't win here, we'll win in heaven. अगर यहाँ नहीं जीतेंगे तो वहाँ victorious. हम विजयी हैं। God is alive. प्रभु का एक योजना। Nations may come. और लालसाएं आएंगी। Know their purpose. उनका मकसद जान। Know where it is coming from. ये जान लो कहाँ से आ रही है। To destroy your capacity. वो तुम्हारे विश्वास को खराब करने के लिए। But God sends a trial. पर प्रभु परीक्षाएं भेजे। Make you like His son. तो ताकि वो तुम्हें अपने बेटे की तरह बना सके। Wait. इंतजार कर। Turn a few pages. और कुछ पन्ने पलटना। God is faithful. प्रभु विश्वास है। Close your eyes, bow your heads. आइए अपनी आंखें बंद करें, सर को झुका लें। Father. प्रभु। We are here this evening. हम आज की शाम यहाँ पे हैं प्रभु। Everyone here. हरेक यहाँ पे Each one of us हम में से हरेक परमेश्वर is going through the specific trial that you have allowed. एक खास परीक्षा से गुजर रहे हैं प्रभु जो आपने आने दी है। We need you. हमें आपकी जरूरत है। Without you आपके बगैर we can do nothing. हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। Take us through this trial. हमें ले चलो इस परीक्षा से परमेश्वर। Give us your strength. हमें ताकत दो प्रभु आपकी। Your grace. आपका अनुग्रह। Your love. आपका प्रेम। Encourage us. मैं प्रोत्साहित करूँ पर। Build us up.
हमें बढ़ा दो परमेश्वर. We need you. हमें आपकी जरूरत है परमेश्वर. Give us patience. हमें धीरज दो परमेश्वर. Give us encouragement. हमें प्रोत्साहन. Give us joy. हमें आनंद दो परमेश्वर. We don't know how to handle these things. हम नहीं जानते इन चीजों को कैसे संभालना है. You do. आप जानते हैं. You've gone before us. आप हमसे पहले पहुंच चुके हो. You know everything. आप सारी बातों को. You've given us a spirit. आपने हमें वो आत्मा दी है. A guide. हमें एक सलाहकार दिया है परमेश्वर. Who will guide us. वो हमें मार्गदर्शन देता है. Help us. वो हमारी मदद करता है. Give us eyes of faith. हमें आंखें देना विश्वास की. Give us a heart of faith. हमें हृदय देना विश्वास. That we may be able to see. ताकि हम देख सकें. Your work. आपका कार्य. In our lives. हमारे जीवन में. Thank you, Lord. धन्यवाद प्रभु. Many are here. आज बहुत से ऐसे हैं परमेश्वर यहाँ पे. Deep testing is going on. बहुत गहरी परीक्षा चल रही है उनके जीवन में. Deep trials are going on. बहुत गहरी परखे जाने का समय है उनके जीवन का. No one knows. कोई नहीं जानता परमेश्वर. But it's not hidden from you. पर ये आपसे छुपा हुआ नहीं है. There are burdens so heavy. वहाँ पे इतने भारी बोझ है परमेश्वर. That they cannot carry. कि वो खुद नहीं उठा पा रहे हैं उसको. You help them, God. आप उनकी मदद करना पड़ेगा. You lift them up. आप उनको हल्का करना पड़ेगा. You encourage them. आप उन्हें प्रोत्साहित करना पड़ेगा. You speak to them. आप उनसे बातें करना पड़ेगा. Give them a personal word. हमें उनको एक व्यक्तिगत वचन देना पड़ेगा. That they will be able to bear this burden. वो उस बोझ को उठा सके परमेश्वर. That they will be able to bear this burden. वो उस बोझ को उठा सके परमेश्वर. Give them victory. उन्हें एक विजय देना पड़ेगा. Joy. उन्हें एक जीत देना. उन्हें आनंद. Use this time. इस समय को इस्तेमाल करो प्रभु. Perfect. उन्हें सिद्ध बनाने के लिए. Mature them. उन्हें परिपक्व करो. We need it, God. हमें जरूरत है इसकी. We need it, God. हमें जरूरत है इसकी. Use our lives. हमारे जीवनों का इस्तेमाल करना परमेश्वर. Bring healing tonight, Lord. आज की शाम प्रभु चंगाई लेके आना परमेश्वर. If you are here this evening. अगर आज की शाम आप यहाँ पे हैं. You desire a healing. आप एक इच्छा रखते हो चंगाई की. Physical healing. चाहे वो शारीरिक चंगाई. Mental healing. मानसिक चंगाई है. Financial healing. आर्थिक चंगाई है. Physical healing. और सेहत की चंगाई है. Any type. किसी भी तरह की चंगाई. Ask God tonight. प्रभु से मांग लो आज की. Take a few moments. एक कुछ क्षण लो. Pray. प्रार्थना करो. Ask God. उनसे मांग लो. Bible says you do not have it because you do not ask for it. Bible is तरीके से कहते हैं तुम्हारे पास है नहीं क्योंकि तुमने मांगा. And ask with faith. और विश्वास से मांगना. Trust God. प्रभु पे भरोसा. Believe. उन पे भरोसा रख. That He will answer. कि वो उत्तर देंगे. Just don't pray. सिर्फ प्रार्थना मत करना. Believe and ask. और विश्वास रखना और मांगना. Trust and ask. विश्वास रखना. He is a good God. वो एक अच्छे पिता. He happily gives it to his children. और वो खुशी से देते हैं अपने बच्चे को. Ask. उनसे मांग लो. Ask. उनसे मांग लो. Take a few moments and pray. कुछ क्षण लो और प्रार्थना करो. Your specific need. तुम्हारी खास जरूरत. Cry out to Jesus. उसे यीशु से मांग लो. Cry out to Jesus. उसे यीशु से मांग लो. He's here. वो आज की शाम यहाँ पे है. He's here. वो आज की शाम यहाँ पे. He's right next to you. वो तुम्हारे ठीक पास में है. He's here. वो सुन रहे हैं. His desire to answer. और वो चाहते हैं कि तुम्हें उत्तर दे. You ask. आप मांगो. Boldly. निडरता से. Don't keep anything in your heart. मन में कुछ भी मत रख लेना. Take a few moments and pray. कुछ क्षण लेके प्रार्थना करना. Pray. प्रार्थना करना. Believe. विश्वास करना. Ask God. भरोसा रखना. मांगना.
tap, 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 tap.